एसपीज प्लम्बिंग सर्विसेज में आपका स्वागत है। आप आपके घर में वाटर टैंक से लेकर आपका किचन, आपका बाथरूम, इस पूरी जगह से आप पाइपलाइन करके ऑटोमेटिक वाटर सप्लाई आप करना चाहते हो। आपको प्लम्बिंग सर्विस चाहिए या आपकी जो वाटर सर्विस है, आपकी जो पाइपलाइन है कहीं फूट गई है, कहीं से पानी नहीं आ रहा है, कहीं उसे रिपेयर करना है, तो प्लम्बिंग रिलेटेड कोई भी सर्विस आप आसानी से हमसे पा सकते हो। देखिए अभी आपको क्या करना है, अभी आपको इस वीडियो के नीचे जाना है। आपको कौन सी सर्विस चाहिए ये भी आपको लिखना है। सबसे पहले आपको आपका नाम, आपका एड्रेस, आपकी ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपको कौन सी सर्विस चाहिए। आपको नई वाटर सर्विस या प्लम्बिंग सर्विस पूरी तरह से नई सेटिंग पाइपलाइन सेटिंग करनी है, या कोई आपके बाथरूम में या किचन में कहीं से वाटर सप्लाई लीक हो गया है, कहीं पाइप फूट गई है, उसे रिपेयर करना है। आपको कौन सी सर्विस चाहिए अभी इस वीडियो के नीचे आपको टाइप करना है और पोस्ट करना है। आपकी ये पोस्ट हम आपके शहर में सर्विस देने वाले हमारे जितने भी रजिस्टर्ड प्लम्बर्स है, प्लम्बिंग सर्विसेज है, उनको हम एसएमएस के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए भेज देंगे। वो लोग आपको कॉल करेंगे, एसएमएस करेंगे, आपसे आके मिलेंगे, आपको कोटेशन देंगे, कितना खर्चा आएगा बताएंगे। आपको जो प्लम्बर, जो प्लम्बिंग सर्विसेज कम से कम खर्चे में अच्छी से अच्छी सर्विस देने का वादा करते हैं, उससे आपका काम दे सकते हो और अपनी प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व कर सकते हो। और शहर के सभी प्लम्बिंग सर्विसेज, सभी प्लम्बर से मैं अपील करता हूं कि अभी आपको इस वीडियो के नीचे जाना है। आपका नाम, आपका सर्विसेज का नाम, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आप कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हो, कौन कौन से एरिया में दे सकते हो, ये सभी आपको इस वीडियो के नीचे टाइप करके पोस्ट करना है। हम आपको कंटिन्यूअसली प्लम्बिंग रिलेटेड आपके एरिया में जितने भी सर्विसेज है उसके एसएमएस, ईमेल्स भेजते रहेंगे। आप उन्हें कांटेक्ट कर सकते हो और आपका बिजनेस कंटिन्यूअसली आसानी से चला सकते हो। थैंक यू, धन्यवाद।